हाय दोस्तों। तो हमने ट्रैक शुरू कर दिया है और जा रहे हैं मोद विलेज से आगे पिन वैली में। और यहाँ का जो नज़ारा है देखते ही बनता है। ये पीछे देखिए, और ये सामने का नज़ारा जिस तरफ हम जा रहे हैं, नीचे नदी बहती हुई, और ये जो पहाड़ों का दर्शन है इसकी तो बात ही अलग है।